हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग। उम्मीद है सब अच्छे होंगे। फिर से एक नई वीडियो लेकर के आ गया हूँ आपके लिए और नई प्रॉब्लम के साथ। वो प्रॉब्लम कैसे सॉल्व होगा और इलेक्ट्रिक स्कूटर का मोटर है। तो चलिए बिना देर किए वीडियो शुरू करता हूँ और लेके चलते हैं इलेक्ट्रिक स्कूटर के पास आपको। ये इलेक्ट्रिक स्कूटर आप देख रहे हैं रेवती ईवी कंपनी का है। और इसमें क्या प्रॉब्लम आया है मैं बताता हूँ आपको। इसमें जो प्रॉब्लम है कि इसका जो मोटर है वो कस्टमर बता रहे हैं कि चलते चलते चिक चिक आवाज़ करते हैं। मतलब ऐसा लग रहा है कहीं टच हो रहा है ऐसा। तो इधर कहीं टच नहीं हो रहा है, लोखंड टकराने का आवाज़ आता है। मतलब ऐसा लगता है कि अंदर से आवाज़ जो आ रहा है वो बताते हैं। अभी मैं भी एक बार चेक किया तो आ रहा था, बताता है कि आता है छोड़ देता है। अभी देखिए बराबर चल रहा है, ये देख रहे हैं आप, एकदम थोड़ा भी आवाज़ नहीं है, पूरा फ्री है। और मैं अभी कुछ नहीं किया हूँ लेकिन फ्री है, वापस आने लगता है। तो इसमें क्या समस्या हो रहा है, अंदर कहीं टच हो रहा है। तो इसको खोलते हैं और इसका प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं। बाकी मोटर में कोई दिक्कत नहीं है, तो अंदर देखते हैं कहाँ टच हो रहा है। तो वीडियो में आप एंड तक बने रहिए। तो चलिए फटाफट इसको मैं खोलता हूँ। फाइनली गाइस इसको मैं खोला और खोलने के बाद मैं दिखाता हूँ आपको कि इसमें ये छोटा सा प्रॉब्लम दिखा है। ये देख रहे हैं आप, ये सब मैग्नेट के ऊपर देखिए जो सिल्वर कोटिंग चढ़ा हुआ है, देख रहे हैं आप। और इसका देखिए यहाँ से कोटिंग निकल गया है, यहाँ टच हो रहा था ये दोनों पे। तो कभी टच हो रहा था कभी नहीं हो रहा था। तो तभी मैं क्या किया, मैग्नेट को बाहर लिया और बाहर लेके वापस से फेविक्विक लगा के इसको बिठा दिया हूँ और पैकिंग टिप लगा दी है चारों तरफ। अब फिट करने वाले हैं इसको और फिट करके देखते हैं कि बराबर रन कर रहा है कि आवाज़ कर रहा है। तो चलिए फटाफट मैं फिट करता हूँ इसको।